Welcome back students. In this video we will learn about the structure of human egg, that is ovum. Okay, so human egg is very small in size. The size is normally 0.1 millimeter. okay, so 0.1 millimeter is the size, and it is having the round structure. As you see, this is the structure, just generally the structure of ovum, that it is having round structure. For our understanding purpose, we have drawn this large in size, but that is in small size. Okay, 0.1 millimeter in size. So we will see the structure, how it is having different layers. First, we will see this is the plasma membrane. We are written here PM, that is plasma membrane. Okay, so this PM, this inner side, okay, it is the membrane also called as vitelline membrane. उसको हम क्या बोलते हैं, विटेलाइन मेम्ब्रेन आल्सो. ओके, सो दिस मेम्ब्रेन इज सीक्रेटेड बाय दैट सेल्स इटसेल्फ. ओके, सो ये जो सबसे इंपॉर्टेंट मेम्ब्रेन है उसको हम बोलते हैं प्राइमरी मेम्ब्रेन. क्यों बोलते हैं, बिकॉज दैट सेल्स वॉज सीक्रेटेड. ये जो फर्स्ट सेल सीक्रेट हुआ है उसको प्राइमरी, फिर बाद में सेकेंडरी, फिर टर्शरी, लाइक दैट नेम हैव गिवन. ओके, so this primary structure or primary membrane is there, that is also called as plasma membrane or vitelline membrane. Okay, then this cytoplasmic content is there inside the plasma membrane, that was divided into two layers. Okay, or two parts. The outer part, ye jo outer part hai, okay, ye bahar wala thoda sa jo part hai, that is called as egg cortex. Okay, so that part is called as egg cortex. यहाँ पे लिखा, देखो यहाँ पर egg cortex, और it is also called as exoplasm, because ये outer side वाला जो cytoplasm है that is called as egg cortex. The inner side, okay, inner one is called as ooplasm. This ooplasm is also having the nucleus, again all organelles, okay, and some very very less egg yolk also it is present. ओके, सो इनसाइड में क्या है, ये जो है ऊप्लाज्म है, आउटसाइड वाला क्या है, एग कॉर्टेक्स है, और उसके अंदर न्यूक्लियस इज आल्सो प्रेजेंट. द न्यूक्लियस इज आल्सो प्रेजेंट, एंड दिस न्यूक्लियस इज एक्सेंट्रिक. एक्सेंट्रिक मींस इट इज प्रेजेंट इन द सेंटर. ओके, सो व्हाट हैपन दैट इट इज जनरली इन द सेंटर बट नॉट एक्जैक्टली, इट इज मींस प्रेजेंट एट लिटिल बिट अपर साइड. ओके, सो दिस टाइप ऑफ मींस nucleus is present in the egg, that is forming the poles in this structure. तो ये जो है embryo या egg जो है उसके अंदर ये क्या हो रहा है, nucleus थोड़ा सा little bit ऊपर के side में, जो कि दो pole बनाने के लिए help हो रही है उसकी. Okay, the upper side is called as animal pole. Okay, and this pole where the sperm's entry is taking place. So यहाँ से क्या animal pole है, जो upper side वाला pole है, ये part वाला. So from this the sperms will enter. Okay, and opposite of that it is called as vegetal pole. Okay, so vegetal pole है, उसके opposite वाला pole है. Okay, so outside this vitelline pole or vitelline layer there is a non-cellular layer. अब ये जो हमने plasma membrane vitelline layer देखा है, उसके बाद एक दूसरी एक layer होती है उसके outer side में. Okay, so that is a non-cellular layer, means this is secreted by a follicular cells. तो ये जो सेकंड लेयर है वो नॉन सेलुलर सेल से बनी हुई है लेयर, दैट वाज सीक्रेटेड बाय फॉलिकुलर सेल्स. सो देयर इज नो सेल्स प्रेजेंट, सो इट इज लाइक जेल. ओके, जेली लाइक सब्सटेंस और जेली मेम्ब्रेन इज प्रेजेंट, सो इट इज कॉल्ड एज झोना पेल्यूसिडा. तो ये क्या है, सेकंड लेयर है, दैट इज कॉल्ड एज झोना पेल्यूसिडा. ओके, तो ये जो सेकंड लेयर है दैट इज जेली लाइक लेयर इज प्रेजेंट आउटसाइड द प्लाज्मा मेम्ब्रेन. ये सेकंड लेयर है, सो दैट इज झोना पेल्यूसिडा. ओके, जेली लाइक सब्सटेंस होता है. नाउ वी विल सी द थर्ड लेयर, दैट इज एक्चुअली मेड अप ऑफ फॉलिकुलर सेल्स इटसेल्फ. ओके, ये जो हमने बाहर वाली जो सेल्स दिखाई, दीज आर ऑल ओवर द एग. ओके, सो दीज आर द अरेंज्ड इन सच अ वे दैट दे आर लुकिंग लाइक रेडिएट. ओके, सो दे आर अरेंज्ड लाइक दैट, सो दीज आर कॉल्ड एज कोरोना रेडिएटा. ओके, so these are called as corona radiata. So we have seen the three structures of the egg. Now we will see that the human egg is haploid in nature, means N. Okay,
सो इट इज हैप्लॉइड इन नेचर. नाउ अकॉर्डिंग टू द स्ट्रक्चर्स वी विल डिवाइड देम इन टू थ्री कैटेगरीज. प्राइमरी मेम्ब्रेन, दैट इज द सिक्रेटेड बाय सेल्स, दैट इज विटेलाइन मेम्ब्रेन. ये जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन है दैट इज विटेलाइन मेम्ब्रेन. ओके. सेकंड इज सेकेंडरी मेम्ब्रेन सिक्रेटेड बाय फॉलिकुलर सेल्स, दैट इज जेली लाइक सब्सटेंस दैट सोना पेल्यूसिडा. एंड कोरोना रेडिएटा, दीज आर ओन फॉलिकुलर सेल्स. तो ये खुद ही फॉलिकुलर सेल्स है, तो यहाँ पर सेकेंडरी मेम्ब्रेन में उनको इंक्लूड किया जाता है, सिक्रेटेड बाय फॉलिकुलर सेल्स. एंड थर्ड इज टर्शरी मेम्ब्रेन, दैट इज सिक्रेटेड बाय सम स्पेशली मीन्स सम ग्लैंड्स. ओके. स्पेशली दे आर प्रेजेंट इन द ओविडक्ट. तो कुछ एग्स ऐसे होते हैं कि जिसके ऊपर शेल रहता है, कवरिंग होती है, आउटर कवरिंग, एंड दैट इज द टर्शरी मेम्ब्रेन. ओके. सो इन केस ऑफ ह्यूमन्स वी आर सीइंग दैट दीज मेम्ब्रेन, दैट जोना पेल्यूसिडा, जोना रेडिएटा एंड इनर वाला विटेलाइन मेम्ब्रेन, एंड दिस इज न्यूक्लियस. इनर साइड टू प्लाज्मा टू साइटोप्लाज्मिक मेम्ब्रेन्स आर देयर. वन इज ऊप्लाज्म इनसाइड एंड आउटसाइड इज एग कॉर्टेक्स, दैट इज एक्सोप्लाज्म. ओके. सो दिस इज द स्ट्रक्चर ऑफ ह्यूमन एग, और दैट इज ओवम. थैंक यू.